ਪਹਿਲਾਂ ਗ੍ਰਾਮਰ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗੇਤਰ ਆਲਰੇਡੀ 10 ਅਗੇਤਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਐੜਾ ਭਾਗ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਅੱਗੋਂ ਆਪਾਂ ਅਗੇਤਰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਭ ਅਗੇਤਰ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਭ ਅਗੇਤਰ ਵੀ ਸਭ ਕਮੇਟੀ ਸਭ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਸਭ ਰਜਿਸਟਰਾਰ ਸਭ ਇਨਸਪੈਕਟਰ ਨੈਕਸਟ ਡੇ ਸਰ ਅਗੇਤਰ ਸਰ ਅਗੇਤਰ ਸਰ ਸਰਕਾਰ ਕਾਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕੰਮ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਰਪੰਚ ਪੰਚਾਂ ਦਾ ਪੰਚ ਸਰਪੰਚ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਵਰਡ ਦੱਸੋ ਬੇਟੇ। ਸਰਕਾਰ ਸਰਕਾਰ ਸਰਪੰਚ ਸਰਹੱਦ ਸਰਹੱਦ ਨੈਕਸਟ ਵਰਡ ਹੈ ਸਰਵ ਸੰਮਤੀ ਵੈਰੀ ਗੁਡ। ਸਰਵ ਵਿਆਪਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੋਟ ਕਰੋ ਸਰਵ ਸੰਮਤੀ ਸਰਵ ਵਿਆਪਕ ਸਰਵ ਵਿਆਪਕ ਸਰਵ ਸੰਮਤੀ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ नेक्स्ट वन इज हम अगेतर हम अगेतर हमदर हमदर हम शकल हमराही हम सफर वेरी गुड। हम सफर हमदर हम शकल हमराज हम सफर हम उमर yes buddy good response from your side hum shakal very good next one is pa gitra pa already kar chuke hue ha pa te ku alag alag jive sa te su si na bade ove ka te ku sa da swarup ka da roop roop sa da suputar ka da ਚੰਗਾ ਬੱਚਾ ਸੁਪੁੱਤਰ ਮਾੜਾ ਬੱਚਾ ਸੁਪੁੱਤਰ ਸ ਲਗਾ ਕੇ ਸਬੁੱਧ ਕ ਲਗਾ ਕੇ ਕਬੁੱਧ ਭੈੜੀ ਮਤ ਕਬੁੱਧ ਹਾਂ ਬੇਟੇ ਹਮ ਸ਼ਕਲ ਹਮ ਰਾਹੀ ਹਮ ਸਫਰ ਹਮ ਉਮਰ ਹਮ ਉਮਰ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਕੂ ਅਗੇਤਰ ਲਾ ਕੇ ਬਣਾਓ ਬੇਟੇ ਜਿਵੇਂ ਸੂ ਦੇ ਸੁਚੱਜਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਬੇਟੇ ਸੁਚੱਜਾ ਕੁਰੀਤੀ ਮਾੜੇ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਕੁਰੀਤੀ ਕੁਵੇਲਾ ਵੈਰੀ ਗੁਡ ਕੁਵੇਲਾ ਕੁਕਰਮ ਭੈੜੇ ਕਰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੁਕਰਮ ਕੁਬੋਲ ਵੈਰੀ ਗੁਡ ਦਕਸ਼ ਨੇ ਆਨਸਰ ਦਿੱਤਾ ਕੁਬੋਲ ਵੈਰੀ ਗੁਡ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਨੈਕਸਟ ਕਲ ਅਗੇਤਰ ਕਲ ਕਲਯੁਗ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਕਲਮੂਹਾ ਕਲਮੂਹਾ ਕਲਯੁਗਾਂ ਕਲਯੁਗ ਪਖੰਡ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਇਸਤਰੀ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਧਾਰਮਿਕ ਬਣਨ ਦਾ ਚੋਲਾ ਪਾਇਆ ਹੋਵੇ ਕਲਯੋਗਨ ਨੈਕਸਟ ਵਰਡ ਇਜ਼ ਕੰਮ ਅਗੇਤਰ ਕੰਮ ਵੈਸੇ ਹਿੰਦੀ ਦਾ ਵਰਡ ਹੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਮ ਅਕਲ ਵੈਰੀ ਗੁਡ ਕਮ ਵਖਤ ਕਮ ਖਰਚ ਕਮ ਦਿਲ ਕਮ ਖਰਚ ਕਮ ਦਿਲ ਕਮ ਦਿਲ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਮ ਵਖਤ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਇਜ਼
बेटे काम कर नहीं आना उसे काम करता है समासी को चल रहा है काम है ठीक है इतने काम का मतलब है कर नेक्स्ट वन है खुश कर लांगे ना तो अपने अगेत्र चित्र कंप्लीट हो जाएंगे नेक्स्ट खुश नसीब खुश किस्मत नेक्स्ट वन इज गुड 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 पूरा ठीक है गुड डे गुड डे गुड पूरा गुड मत गुड मत नो बेटे नेमिंग वर्ड नहीं जाने गुड मत गुड डे गुड मत वेरी गुड गुड मत गुड डे मैम बिल्कुल नहीं गुरु है ओ गुरु दे है ठीक है ते गुर है गुरु उपदेश गुर मंत्र गुर सेवक नेमिंग वर्ड का आ गुर मंत्र गुरु का मंत्र जेड़ा आप उच्चारते हैं गुर मंत्र लो नेक्स्ट वर्ड है गुर गद्दी हो सकता ठीक है गुर गद्दी कैसा नेक्स्ट वर्ड है गैर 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 सरकारी गैर कानूनी गैर हाजिर गैर जिम्मेवार ठीक है गैर सरकारी ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅਗੇਤਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਪਾਰਟਿਸਪੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗੇਤਰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਮੂਲ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਲੱਗਣ ਵਾਲੇ ਅਗੇਤਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਰਥਕ ਸ਼ਬਦ ਬਣਾ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨਿਰਾਰਥਕ ਸ਼ਬਦ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੇ ਸਾਰਥਕ ਸ਼ਬਦ ਬਣਾਉਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮੀਨਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਗੇ ਨੈਕਸਟ ਵਰਡ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਬਟੇ ਜੂ ਅਗੇ ਸਰ ਜੂ ਜੂ ਦੁਬਾਰਾ ਬਾਰ ਚਾਰ ਬਾਰ ਬਣੀ ਹੋਣੀ ਇੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਗੱਦੇ ਦੂ ਅਗੇ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਚੂ ਅਗੇ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਚੁਬਾਰਾ ਦੂ ਅਗੇ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਦੁਵੱਲੀ ਠੀਕ ਹੈ ਦੁਪਾਸਾ ਦੁਪਾਸਾ ਠੀਕ ਹੈ ਦੂ ਅਗੇਤਰ ਮੀਨ ਦੋ ਚੂ ਮੀਨ ਚੁਗਿਰਦਾ ਚੂ ਰਸਤਾ ਚੂ ਫੇਰਾ ਚੁਪਾਸਾ ਠੀਕ ਹੈ ਚੁਕੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਸਾਵਧਾਨ ਹੋਏ ਚੁਕੰਨਾ ਚੁਗਿਰਦਾ ਚੁਫੇਰਾ ਚੁਪਾਸਾ ਚੁਰਾਹਾ ਜਾਂ ਚੁਰਸਤਾ ਨੈਕਸਟ ਵਨ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਬੇਟੇ ਨਿਸ ਤੇ ਨਿਸ਼ ਦੋ ਵਰਡ ਕਰ ਲਓ ਨਿਸ ਤੇ ਨਿਸ਼ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਕਾਂਗੀ ਦੇ ਪਾਤਰਾਂ ਦੀ ਪਾਤਰ ਸਾਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਿਸ ਤੇ ਨਿਸ਼ ਨਿਸ ਦਿਨ निश्चित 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 है फिक्स जिन कहते हैं ठीक है ਹੁਣ ਕਰੀਏ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਬਿਨਾਂ ਪਰ ਦੀ ਇੱਛਾ ਰੱਖੇ ਕੋਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਿਸ਼ਕਪਟ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਿਸ਼ਕਪਟ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਮੀਨਸ ਫਿਕਸ ਉਹ ਨਿਸ਼ਚਿੰਤ ਹੈ ਬੇਫਿਕਰ ਚਿੰਤਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਮੀਨਸ ਫਿਕਸ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਮਾਗਮ ਦਾ ਦਿਨ
निश्चित हो जाता है, डेट फिक्स हो जाती है। निष्कपट का मतलब है जो माड़े कर्म करे, ठीक है। निष्काम का मतलब है जो बिना फल की इच्छा रख के कोई काम करे। गल करिए पात्रां दी, पात्र सारी जिहड़ा एकांगी आपां ऑलरेडी कल रीडिंग कंप्लीट कीती। दूजा विआह एकांगी तीन मुख पात्र ने उहदे विच। सब तो पहला निहाल कौर विआह जिथों एकांगी शुरू हुंदा। दूजा विआह एकांगी दे पात्रां दी पात्र उसारी करैक्टर स्केच जिहनूं कहिंदे ने। इहदा दूसरा वर्ड आउंदा है चरित्र चित्रण। चरित्र चित्रण मीन किसी दे आचरण दे किहड़े गुण ने जां किस रूप विच इस एकांगी विच उभर के साडे सामने आया। सब तो पहला कोई भी पात्र करिए उहदी जान पछाण करीदी। जान पछाण दे विच पहली लाइन हमेशा याद रखो एकांगीकार दा नाम, एकांगी दा नाम। फॉर एग्जाम्पल आपां फर्स्ट निहाल कौर दा पात्र करदे हां, उह भी मुख पात्र है निहाल कौर। मनजीत कौर भी मुख पात्र है और जिहड़ा सुखदेव है वह महत्वपूर्ण पात्र है। पर जिहड़े बलवंत ते गुरदित्त सिंह ने सुखदेव कौर है वह सहायक पात्र ने। उन्हां दा रोल कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं है पर उन्हां दे आन नाल एकांगी नेपरे चढ़दा है, ठीक है। वह सहायक पात्र ने, ठीक है, समझ आ गई। आपां तीन पात्र पहला करने हैं निहाल कौर, मनजीत कौर, निहाल कौर दे पात्र दी पात्र सारी करिए जान पछाण। लिखो बच्चे संत सिंह सेखो दे कांगी। लिखो बच्चे संत सिंह सेखो दे कांगी। दूजा विआह कांगी दी मुख पात्र है। लिखो जान पछाण मुख पात्र है निहाल कौर। दूजा विआह कांगी दी मुख पात्र है। ये बहुती पढ़ी लिखी नहीं है, पुराने विचारां दी धारनी है निहाल कौर। जान पछाण च लिखो बेटे जान पछाण संत सिंह सेखो दे कांगी। देखो एक करैक्टर स्केच आना ही आना है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚੁਆਇਸ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਜਿਵੇਂ ਸਿਰਲੇਖ ਢੁਕਵਾਂ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਇਕਾਂਗੀ ਦੀ ਵਿਸ਼ਾ ਕੀ ਲਿਆ, ਇਸ ਇਕਾਂਗੀ 'ਚ ਸਮੱਸਿਆ ਕੀ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਇਕਾਂਗੀ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਹੋਰ ਮਾਰਕਸ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਣੇ ਨੇ ਔਰ ਇਕਾਂਗੀ 'ਚੋਂ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਬਿਠਾ ਲਓ ਕਿ ਇਕਾਂਗੀ 'ਚੋਂ ਵੱਡਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਣਾ ਔਰ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ 'ਚੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਣਾ। ਜੋ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵਡੇਰੇ। ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪਤਨੀ ਹੈ, ਸੁਖਦੇਵ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਔਰ ਸੱਸ ਕਿਹਦੀ ਹੈ ਬੇਟੇ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ। ਇਹ ਹੈ ਜਾਣ ਪਛਾਣ। ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਚ ਕੀ ਦੇਈਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਇਕਾਂਗੀ ਦੀ ਪਾਤਰ ਹੈ ਉਹ ਇਕਾਂਗੀ ਕਿੱਸਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਬਾਕੀ ਪਾਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਬਾਕੀ ਪਾਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਸੰਬੰਧ ਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਬਣਾਓ ਰੋ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ ਤਾਨੇ ਮੇਰੇ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਵਾਲੀ। ਸਰ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਵਾਲੀ ਪਹਿਲੇ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਲਿਖ ਲਓ ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਧਾਰਨੀ। ਪੁਰਾਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਧਾਰਨੀ ਨੈਕਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖੋਗੇ ਨੂੰਹ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸ ਕੱਢਣ ਵਾਲੀ। ਹਰ ਕੰਮ 'ਚ ਨੁਕਸ ਕੱਢਦੀ ਹੈ, ਨੂੰਹ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸ ਕੱਢਣ ਵਾਲੀ।
नेक्स्ट वन इज अपने पुत्र ते मान रखन वाली, पुत्र नाल प्यार करन वाली, उन्हें बड़ा मान है, बड़ा प्राउड फील करती है कि उसका पुत्र उसके कहने विच है। पुत्र ते मान करन वाली। नेक्स्ट है दूजे व्याह की धमकी देने वाली, दूसरे व्याह की धमकी देने वाली। नेक्स्ट है परंपरा विच विश्वास रखने वाली, परंपरा कि इत्थे किहड़ा पॉइंट हो गया जी परंपरा विच विश्वास रखती है, कोई दस सकदा इहदा मतलब? विवान ने बहुत अच्छी तरह एक आंगी पढ़िया, परंपरा का मतलब है कि नाम नाल क्यों बुलांदी है अपने पति नूं, कि साडे खानदान की परंपरा नहीं है। कल दी क्लास च आपां डिस्कस कीता सी कि जिहड़ियां पत्नियां ने ओह अपने पति का नाम लैके नहीं बुलांदियां, इन्हें नाम लेना कितों सीख लिया, ठीक है? इन्हू कहते ने परंपरा, परंपरा विच विश्वास रखने वाली, अपने धी के दुख प्रति फिक्रमंद, धी दे स्टेप बाय स्टेप करो ना बेटे। सब तो पहला की सी पुराने विचारों वाली, दूसरे नंबर ते नूह दे काम विच नुक्स कटन वाली, तीसरा पुत्र दे कह पुत्र है उहदा कहने विच पुत्र ते मान करन वाली। नेक्स्ट वन इज धमकी दिंदी है, उस तो अगला स्टेप की सी परंपरा विच विश्वास रखती है। नेक्स्ट लास्ट इक गांगी कित्थे पहुंचदा, धी दे दुख प्रति फिक्रमंद चिंतक, फिर लास्ट ते गलती दी माफी मंगण वाली, ठीक है? इहनू 2-3 लाइन दे विच हर एक नूं एक्सप्लेन करना, एक बारी समझ लो बस, जान पहचान 4 मार्क्स आना। फर्स्ट है जान पहचान डन, सेकंड वन इज पुराने ख्यालों वाली। निहाल कौर इस इकांगी विच पुराने विचार की धारनी है, पुरानी सोच की धारनी है, तो उसनू लगता है कि हर काम उसके अनुसार ही होना चाहिए। पुरानी सोच वाली होने करके अपनी नूह दे अपने नूं ते उही रो पांदी जो कि उसने आप चलिया है। पुरानी सोच वाली होण करके हर काम विच काली करदी है, ते अपनी नूं नूं देरी नाल काम करन ते गुस्से हुंदी है, ठीक है? बहुत सारे पॉइंट्स ने कि पुराने ख्यालां दी किस गलत है, ते पुराने ख्यालां दी इस करके भी है कि उह कहिंदी है 2.5 साल हो गए इसने तो कोई मुंडा कुड़ी नहीं होया, हो गए इससे मुंडे कुड़ी हो, मैं तो हूँ दूजा विआह कर ही देना। नेक्स्ट वन इज नुक्स कटन वाली। नुक्स कटना तो उसके किरदार का एक मुख्य अहम भूमिका है, उसके किरदार की नुक्स कटना। इकांगी के शुरू विच ही पर्दा उठदियां ही वह अपनी नूह मनजीत ते देर नाल काम करन तो परेशान है। वो कहती है ना सूरज किन्ना चढ़ गया, ये तो हार शिंगार ही नहीं मुकते, अचने पछने नहीं मुकते इससे, तो फिर कभी उसने सब्जी विच नुक्स कटदी है, कि सजन सवारन विच उहदे नुक्स कटदी है, कि इहनू सब्जी कटनी नहीं आती, किड्डी किड्डी वड्डी वड्डी गोभी कट्टी हुई है, फिर आटा गुन्नण ते ज्यादा आटा गुन्नण ते तां उसनू बोलदी है, हमेशा उसने हर काम विच नुक्स कटदी है, ते जिहड़ी उहने इस्त्री सभा बनाई है उसनू भी बोल कबोल बोलती है, ठीक है? क्लियर है? अगला पॉइंट है उसकी गुआंढण नू भी, इत्थों तक कि उसकी गुआंढण नू भी नहीं बख्शदी, हर गल ते उसकी गुआंढण नू बुरा भला कहंदी है, सिर्फ कादे लई उहनू छुट्टड़ शब्द वरतदी है गुआंढण लई, ठीक है? इह हुंदा कि बोल कबोल बोलण वाली, इह इक अलग पॉइंट भी बना सकदे हो, रोक पाउण वाली, दूजे व्याह दीआं धमकियां दिंदी कोई, दूजे व्याह दीआं धमकियां दिंदी है अपनी नूह मनजीत नूं, अजिहां धमकियां दे के उसनूं हर गल ते परेशान करदी है कि तूं साडे लायक ही नहीं, तूं मेरे पुत्तर दे लायक ही नहीं है, कि मैं हुण अपने पुत्तर दा दूजा व्याह करके ही हटना, जिहड़े जिहो जिहे तेरे लक्षण मैनूं नज़र आउंदे ने, तूं मेरे अगे बहुत जुबान लड़ाउंदी है, कि इन्नी हाज़र जवाब है इक वारी भी तेरी जुबान बंद नहीं हुंदी, अजिहियां गल्लां करदियां उसनूं दूजे व्याह दीआं धमकियां दे के हर समें परेशान करती है। नैक्सट है पुत्तर ते मान करन वाली। निहाल कौर दा अपने पुत्तर नाल बहुत प्यार, जदों उसदा पुत्तर अचानक आ जांदा घर उहनूं चाह चढ़ जांदा,
कि सुखी संधि मेरा पुत्र आया कि मेरे को बैठे बेचारा गड्डी विच भुखा होना है एदे खान पीन का चंगा प्रबंध किया जाए फिर हर गल मनजीत दी हर गल अपने पुत्र दिया खूबियां अपने पुत्र के गुणा नूं चितारदी है कि तू मेरे पुत्र दे लायक नहीं है कि उसका पुत्र उसनूं इस गल का मान है कि उसका पुत्र उसके कहने विच है। क्लियर। नैक्सट है परंपरा विच विश्वास रखने वाले। निहाल कौर अपनी पुरानियां थोते विचारां विच विश्वास रखती है ते नूं नूं अपने पति का नाम लैण ते वरजदी है कि इन्हें नाम लेना कित्थों सिख लिया मैं इस घर विच अजिहा नहीं होण देना कि इन्हां दे पिंड विच कोई नाम लैंदियां होणगियां कि साडे घर दी साडे खानदान दी परंपरा नहीं है कि नूहां धीआं अपने पति का नाम लैण ते नूहां घुंड ना कढ़न कि इन्हें घुंड भी चुक लिया अपना कि बीही विच जाके गली विच खड़ी हो जाती है पढ़िया ना बेटे गली विच जाके नंगे मूंह ही खड़ी हो जाती है कि इन्हें घुंड कढ़ना भी छड्ड दित्ता है ये भी एक परंपरा है उन्होंने घर की कि घुंड कढ़ के रखना नूहां ने पर्दा करना बेटे दुपट्टा लैके मूंह नूं छुपा के रखना धी दे दुख प्रति फिक्रमंद निहाल कौर उस समय रोंदी है कुरलांदी है डुसकदी है जदों उसकी धी सुखदेव की चिट्ठी आती है तो जिस विच लिखा है कि उसके पति बलवंत सिंह ने दूजे विआह की धमकी दिती है तो रोंदी कुरलांदी है कि वह शराब पी के मारन नूं भी पैंदा है कि असी तो जागीरदारां दे घर इस करके धी विआही सी लास्ट ये है गलती की माफी मंगन वाली उस वक्त उस समय अनुसार बदल जाती है जदों उसकी धी ते दुख की घड़ी आती है कि उसकी धी को दूसरे विआह दीआं धमकियां दित्तियां जांदियां ने तां अपनी नूह नूं दित्तियां होईआं धमकियां दे कारण माफी मंगदी कहिंदी है कि मैनूं माफ करी मैं तैनूं बहुत बोल कबोल बोले मैं तैनूं बुरा भला किया वाहेगुरु मैनूं मेरियां गलतियां की माफी दे दे इत्थों तक कि वह मनजीत तो यह आस रखती है कि आस रखती है कि उसी धी के दुख नूं दूर करन विच पूरा साथ देवेगी। डन बेटे समुचे तौर ते कह सकते हैं निहाल कौर रो पाउण वाली पुराने विचारां दी पात्र दे रूप में साडे सामने आई है। नैक्सट मनजीत कौर की पात्र सारी मनजीत कौर मनजीत कौर संत सिंह सेखो दे कांगी संत सिंह सेखो दे कांगी दूजा विआह कांगी की प्रमुख पात्र है जो कि इस कांगी विच निहाल कौर की नूह है मुख पात्र निहाल कौर की नूह है सुखदेव की पत्नी है। नेक्स्ट लिखो आधुनिक विचारां वाली इस एकांगी विच मनजीत कौर आधुनिक विचारां वाली पढ़ी लिखी सियाणी समझदार औरत है मुटियार है जो कि अपनियां सास्तियां जो कि सोहरे घर विच होण वालियां वधीकियां ते बड़े सलीके नाल काबू पाउण दी कोशिश करदी है अपनी सस दीआं दित्तियां होईआं धमकियां दित्ते होए ताने मीणियां नूं हासे ठठे विच लै के टाल दिंदी है। इह सियाणी है पढ़ी लिखी है समझदार है ठीक है। उस तों बाद सोहरे घर दे जीआं दा सतिकार करन वाली अपने सोहरे घर विच मनजीत जदों नूह बन के गई है तां हर रिश्ते दी बड़ी रिस्पैक्ट करदी सतिकार करदी है अपने सोहरे गुरदीप सिंह दी पसंद दा भी ध्यान रखदी है कि उहनां नूं किहो जी सब्जी पसंद है अपने पति दे सुखां दा ख्याल रखदी है अपनी
ननान दी सुख संत चले चिट्ठी वगैरह पांदी रहंदी है पर अपनी सस दियां भावनावां दी भी कदर करदे होए उसा चरखा धुप तो छावे रखदी है। क्लियर। नेक्स्ट है स्त्री सभा दी मेंबर। स्त्री सभा दी मेंबर पिंड दी स्त्री सभा दी मेंबर बनके पिंड दी स्त्री सभा दी मेंबर बनके ओ हक्कां औरत दे हक्कां दी राखी करना चाहुंदी है। पढ़ी लिखी होण करके उसने गुआंढण नाल गुआंढण दे साथ नाल पिंड विच बनी स्त्री सभा दी मेंबर बनी है ते ओह ਇਹ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਸਤਰੀ ਸਭਾ ਬਣੀ ਹੈ ਇਸਦੀਆਂ ਸ਼ਾਖਾਵਾਂ ਹਰ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਹਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਔਰਤ ਦੀਆਂ ਦੁੱਖਾਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨੂੰ ਨਿਵੇਕਤ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਇਹ ਇਸਤਰੀ ਸਭਾ ਦੀ ਮੈਂਬਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਔਰਤ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਡਨ ਬੇਟੇ। ਨੈਕਸਟ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਿੱਚ ਰੁਚੀ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਮਨਜੀਤ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਪਰ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਸਨੂੰ ਸਮਾਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਸਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਇਸ ਆਦਤ ਦੇ ਲਈ ਉਸਦੀ ਸੱਸ ਭਾਵੇਂ ਉਸਨੂੰ ਝਿੜਕਾਂ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਦੀ ਸੱਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਦੋ ਅੱਖਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਪੜ੍ਹ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਮਖੌਲੀਅਰ ਸੁਭਾਅ ਵਾਲੀ ਆਪਣੀ ਸੱਸ ਨਾਲ ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨਾਲ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਵੀ ਉਹ ਹਾਸਾ ਠੱਠਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੂਜਾ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਥਾਣੇਦਾਰ ਦੀ ਧੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ। ਥਾਣੇਦਾਰ ਦੀ ਅਰਜ਼ੀ ਲਈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਦੇਵੇਗੀ। ਜਦੋਂ ਕਾਂ ਦੇ ਬੋਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਾਂ ਦੇ ਬੋਲਣਾ ਮੀਨਸ ਕੋਈ ਖਾਸ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਨਿਹਾਲ ਕੌਰ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰੋਂ ਮਗਰੋਂ ਲੈਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਗਾਂਧੀ ਵਾਂਗ ਮਨ ਵਰਤ ਰੱਖ ਕੇ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਪਤੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੀ। ਪਤੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਦੀ ਹੈ, ਪਤੀ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਸਦਾ ਪਤੀ ਘਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਲਈ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਆਰ ਵਿੱਚ ਰੁਚੀ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟੇ, ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਵਾਰਤਕ ਲੇਖ ਕਰਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ।